नमस्ते दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। स्वागत है आपका अपने चैनल पर। क्या आपको भी घुटनों में पेन रहता है, चलते फिरते समय कट कट की आवाज़ आती है? तो आज हम बात करने वाले हैं इसी टॉपिक के ऊपर, क्योंकि ये टॉपिक एक अब आम समस्या बनता जा रहा है। छोटी एज हो या बड़ी एज हो, चलते फिरते समय घुटनों से कट कट की आवाज़ आती है, ठीक से चला नहीं जाता है, पैरों में दर्द रहता है। तो आज हम अपनी वीडियो के अंदर देखेंगे कुछ ऐसे बहुत बेसिक अभ्यास जिसको करने से हमारे जो घुटनों में दर्द रहता है, कट कट की जो आवाज़ आती है, उसमें राहत मिल सकती है। चलिए फिर शुरू करते हैं। तो इस अभ्यास को करने के लिए आप अपनी मैट पर दोनों लेग्स को सीधा करके बैठ जाएं। सबसे पहले दोनों हाथ अपने हिप्स के बराबर में रखें। उसके बाद दोनों लेग्स को थोड़ा सा ओपन कर लें और एक एक पंजे को स्ट्रेच करें। किस तरह से, देखिए ध्यान से। श्वास भरते समय अपनी साइड खींचे तो दूसरा नीचे की साइड जाएगा, रिवर्स, इस तरह से। इनहेल, एक्सेल, कंटिन्यू ब्रेथ और पूरा स्ट्रेच, जितना हो सकता है पूरा खींचे। इसका खिंचाव आपको अपने थाइज पे फील होना चाहिए। इसको आप 10 से 15 बार कंटिन्यू करें। धीरे धीरे अभ्यास को करते रहेंगे। अब इससे अगला जो अभ्यास होगा, दोनों लेग्स को एक साथ श्वास भरते हुए पीछे खींचना है, श्वास छोड़ते हुए नीचे, पूरा पीछे की साइड, नीचे की साइड। कंटिन्यूअस अभ्यास को करते रहेंगे। स्पाइन सीधी रखें और पूरा ध्यान अपना खिंचाव पर रखना है, अपने घुटनों पर रखना है। चलिए अगले अभ्यास की ओर बढ़ते हैं। यहां से राइट नी को बेंड कर लेंगे, नीचे से लॉक कर लेना है। अब श्वास भरते समय लेग को सीधा करेंगे, अपनी साइड खींचे, देन डाउन। इनहेल, इस टो को अपनी साइड खींच कर रखना है, एक्सेल डाउन। इनहेल, एक्सेल डाउन। इनहेल, एक्सेल डाउन। इसी तरह से दूसरा लेग। इनहेल, एक्सेल डाउन। इनहेल, एक्सेल डाउन। श्वास भरते हुए ऊपर, पंजों खींचे, श्वास छोड़ते हुए नीचे। इस अभ्यास को भी आप 10 से 15 बार करें, धीरे धीरे, और पूरा ध्यान अपने थाइज पे, अपने घुटने पर। वापस रिलैक्स। इसके बाद अगला अभ्यास करेंगे, दोनों हाथों को अपने हिप्स के बराबर में रखें और धीरे धीरे नीज को अप एंड डाउन, आराम से। बिल्कुल आराम से, मसल्स को रिलैक्स होने दें। वापस आराम करें। अब हम अगला अभ्यास की ओर बढ़ते हैं, जो कि हम करेंगे ब्रिक्स के साथ। तो हमारे पास यहाँ 2 ब्रिक्स हैं, इनको अपने नीज के नीचे रख लेंगे, कुछ इस तरह से। अब आपको कुछ नहीं करना है, दोनों हाथ हिप्स के बराबर में रखें या अपनी लेग्स पर रखें। अब आपको अपने लेग्स को स्क्वीज करते हुए अपनी हील्स को ऊपर उठाना है, कुछ इस तरह से, इस तरह से। इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल, इनहेल, एक्सेल। श्वास भरते हुए एक्सेल। और कुछ समय ऊपर रोकने का प्रयास करें। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। रिलैक्स। अब इसको थोड़ा और हाइट बढ़ा देते हैं, ये ठीक है। अब फिर से श्वास भरते हुए और ऊपर उठाना। इस बार हाइट बढ़ चुकी है तो और ऊपर उठाना है। अपने पंजों को थोड़ा सा पीछे की साइड खींच कर रखें,
एक्सेल डाउन। अपने दोनों हाथ आप नीज पर रख सकते हैं, थाइज पर रख सकते हैं या नीचे रख सकते हैं। धीरे धीरे अभ्यास को करें। यह अभ्यास बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है नीज पेन के लिए। जो कट कट की जो आवाज़ आती है उसमें भी बहुत मददगार यह अभ्यास होगा। श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे 10 से 15 बार प्रतिदिन अभ्यास करें, तभी आपको रिजल्ट मिलेगा। 1 या 2 दिन करने से कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो आप धीरे धीरे अपने अभ्यास को बढ़ाएं और फिर से यहाँ पर भी होल्ड करने का प्रयास करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। धीरे से लेग्स नीचे, ब्रिक्स को निकाल दें और अपने लेग्स को आराम देंगे। लंबा श्वास। तो इस वीडियो के अंदर आपने देखे कुछ ऐसे सरल अभ्यास जिनको अगर आप प्रतिदिन करते हैं तो आप अपनी नीज के पेन को बहुत जल्दी से खत्म कर पाएंगे। लेकिन आपको ये बड़ी सावधानी से करना है, ये नहीं कि आप थोड़ा असावधानी बरतें, ठीक है। इसमें आपको अपने सावधानी बरतनी है, ज़्यादा जल्दी नहीं करना है, अपनी श्वासों पर ध्यान रखना है। और इस अभ्यास को अगर आप रेगुलर करते हैं तो आपको रिजल्ट बहुत जल्दी मिलेंगे, ये मैं आपको 100% गारंटी के साथ कहता हूँ। तो अगर आपको ये हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अगर अच्छी लगी हो तो इसको आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, और अगर आपका जो भी कुछ क्वेश्चन है वो आप कमेंट में डाल दीजिए, मैं उसका 100% रिप्लाई करूँगा। बाकी धन्यवाद, नमस्ते।